क्या हाल है? खैर है, ठीक ठाक? चलो तो ठीक है। तो जी गाड़ी हमारी चलते चलते बंद हो जाती है। होंडा सिटी। अच्छा, जी लाइट ऑन हुई है जी, चेक इंजन लाइट ऑन है। और बारिश का नहीं है। गाड़ी बंद हो गया, अभी स्टार्ट नहीं होती। ठीक है। क्या ये होंडा सिटी है 2014 मॉडल। गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही, इसको चेक करते हैं क्या मसला है। चेक इंजन साइन भी ऑन है, मीटर में लाइटें सारी ऑन है इसकी, लेकिन ये स्टार्ट नहीं हो रही। इसको चेक करते हैं इसमें क्या मसला है। वीडियो आपने पूरी देखनी है ताकि आपको पता चले कि गाड़ी में क्या मसला है। वीडियो अगर आपको पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि रोज़ की नई वीडियो आपको मिल सके। चेक करते हैं सबसे पहले इसका फ्यूल इसका आ रहा है कि नहीं, उसको भी चेक करते हैं। और ये इसका करंट इग्निशन भी चेक करते हैं। चलो चेक करेंगे, झटका देके बंद करें। हाँ नहीं आ रहे घंटे घंटे ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ बस बस इसका फ्यूल आ रहा था दोस्तों, हमने चेक किया आपके सामने। उसके बाद इसका जो कोयल का करंट है वो नहीं आ रहा, जो पल्स है वो नहीं आ रहा। इसका चेक करते हैं, इसका फ्यूज़ ना जल गया हो। तो दोस्तों इसके यहाँ पर ये फ्यूज़ होते हैं गाड़ी के, होंडा सिटी के। इस पे फ्यूज़ चेक करते हैं। इसका फ्यूज़ का मसला हो गया, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। चेक करते हैं इसके कौन से फ्यूज़ में मसला है। रुक क्लास दो क्लास से इसका एक एक फ्यूज़ करके निकाल के चेक करते हैं। ये फ्यूज़ सही है इसका। उसके बाद ये फ्यूज़ इसका जला हुआ है। यहाँ पर इसका एक और फ्यूज़ लगाते हैं। उसके बाद गाड़ी को करते हैं स्टार्ट।
गाड़ी स्टार्ट हो गई। ठीक, तो दोस्तों इसका जो मसला था वो था मेन फ्यूज़ का। कहीं से इसके कोई तार शॉर्ट हुई है, उसकी वजह से इसका फ्यूज़ जल गया, उसकी वजह से ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी। जैसा कि आपने देखा, दोस्त हमारा परेशान था, पता नहीं कहाँ से ये गाड़ी लेके आए हैं, टुचाइन करके आए हैं गाड़ी को। तो इसका जो मसला था मेन था वो फ्यूज़ का था। अगर आपकी गाड़ी में कोई मसला आ जाए ऐसा, तो आप रास्ते में गाड़ी खड़ी हो जाए आपकी, तो आपने भी इस तरह से चेक करना है। सबसे पहले इसका फ्यूल चेक करना है, उसके बाद इसका करंट चेक करना है। अगर इसका करंट नहीं आ रहा तो आप समझे इसका कोई फ्यूज़ का मसला बन गया। आप खुद भी फ्यूज़ चेक कर सकते हैं, उसके बाद आप खुद लगा सकते हैं।